अगर आपको लग रहा है कि यार मेरी बाइक में इशू है तो ये देखो बाइक एकदम से दब जा रही थी। इशू ने जज करके पता लगा लिया कि यार टैंक खत्म पड़ा है। ये देखो तो भाई क्या हाल चाल है सभी के। मैं बहुत बढ़िया, होप करता हूँ आप लोग भी बहुत ही बढ़िया होंगे मेरी तरीके से। और भाई आज की वीडियो में मैं जो है ना आपको थोड़ा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि यार बाइक मिसिंग क्यों मारती है। आप ये पूछोगे कि यार भाई तेरे दिमाग में टॉपिक कहाँ से है बनाने का। तो यार हुआ क्या था ना कि हम लोग गए थे जरा बाहर फैमिली ट्रिप पे। अब जब एक हफ्ते बाद मैं वापस आया हूँ तो वापस आने के बाद मैं बैटरी वैटरी लगा के स्टार्ट वार्ट जैसी करी है तो बाइक तो बिल्कुल सही परफेक्ट चल रही थी। पर जैसे ही मैंने ऐसे पिकअप उठाया तो भाई पिकअप में जो है बाइक ऐसे 1 सेकेंड को कुछ दबी और फिर एकदम से उठी। अब जैसी उठी है तो जो है मेरे को समझ नहीं आया कि ये हुआ क्या। मेरे को लगा पता नहीं क्या है मिसिंग क्यों मारने लग गई है। तो उसके बाद मैंने सोचा कि चल ठीक है, अब जो है बाइक भी पूरी तरीके से गर्म हो गई तो फिर एक बार जो ऐसे पिकअप लेके देखो तो फिर दबने लग गई। तो मैं भाई चला गया सीधा बाइक लेके कंपनी। अब जब हम लोग गए हैं तो वहां पे हमने बात करी कि भैया ऐसा ऐसा बात है, बाइक पिकअप नहीं ले रही है और कुछ इशू हुआ है कि क्या है आप एक बार चेक करो। बाइक में कोई भी जो है इशू नहीं आ रहा था। उन्होंने फिर कहा कि यार एक बार जो है ना हो सकता है कि आपके इंजेक्टर में तो कुछ दिक्कत आ रही होगी या फिर आपके जो है थ्रॉटल बॉडी में शायद कचरा फंस गया होगा या फिर हो सकता है टंकी में पानी आ गया हो, क्योंकि वो होता है ना पेट्रोल में मिक्स हो गया होगा पानी। बाद में मेरे को एक लगा कि टैंक में पेट्रोल जो है फुल नहीं था। तो मैंने पूछा भी कि भैया ऐसी ऐसी बात है, अगर हम लोग जो है टैंक फुल करा के देखे। उन्होंने कहा कि चलो एक बार काम करो, अब एक बार जो है ना टैंक फुल करा के आओ। तो चला के देखी तो बाइक बिल्कुल मक्खन हो चुकी। फिर मेरे को लगा कि यार हो सकता है अगर अपन ने टैंक जो है फुल नहीं करवाया। उसके बाद आपने सोचा कि यार चल ठीक है चलते रहो चलते रहो चलते रहो। बट जैसे ही आपका रिजर्व पे एक बार बाइक लगेगी तो यहाँ पे ब्लिंक करने लगती है लाइट। अब ब्लिंक करने लगी उसके बाद क्या होता है कि यार ECU इतना स्मार्ट बनाया ना कंपनी ने, क्योंकि ज्यादातर बाइकें सारी ECU वाली आती है और फ्यूल इंजेक्शन आता है। तो इनमें क्या होता है कि यार इंजेक्टर वगैरह ना खराब हो और फ्यूल पंप में ना खराबी है। तो इसलिए क्या कहते हैं कि यार आपकी ना बाइक रिजर्व पे आने से कुछ पहले ही आप अपना टैंक फुल करा लो ताकि आपकी बाइक में कोई मेजर इशू ना है। होता क्या है कि जैसे ही आपका टैंक एक बार खत्म होने लग गया और लास्ट डंडी आ गई तो आपका एक तरीके से रिजर्व चढ़ जाता है। अब वो रिजर्व पे आने के बाद जैसे ही आप जो है थ्रॉटल दोगे तो बाइक पहले की तरीके से रिस्पॉन्स नहीं देती, क्योंकि यार कंपनी ने इस तरीके से बनाई है बाइक के ECU को। मान लो आपने स्टीरियो सिस्टम खरीदा और उसके साथ आपने एम्पलीफायर लगा दिया तो होता क्या है कि उसमें एक IC लगी होती है। जैसे ही आप बेस वगैरह सब फुल कर रखी है और आपका एम्प गर्म होने लगेगा तो वो गर्माहट से बचाने के लिए IC होती है वो ट्रिप कर जाती है। क्यों करती है? ताकि यार आपको एम्प को दिक्कत ना आए, एम्प जो आपका सेफ हो जाए और ठंडा होके आराम से सेटल हो जाए, फिर आप उसको वापस से चला सके। यही चीज अपनी बाइक में भी आती है। अब बाइक में क्या होता है कि यहाँ पे अपना ECU जैसे लगा हुआ है तो ये क्या करेगा, अंदर का जितना भी बाइक का आपका इलेक्ट्रॉनिक पार्ट है उसको यही हैंडल करेगा। इसमें अंदर फ्यूल पंप को कोई हार्म ना हो, इंजेक्टर ना खराब हो। ECU एक तरीके से एक IC की तरह काम करेगा और जैसे ही आपका टैंक खत्म तुरंत पावर कट और उसके बाद आपको थ्रॉटल रिस्पॉन्स वैसा नहीं मिलेगा जैसे कि आपको पहले मिलता है। तो लोग कहते हैं कि यार मेरी बाइक जो पावर नहीं दे रही, उसका रीजन ही यार ये होता है कि आपका टंकी खत्म होने लग गई, रिजर्व पे चढ़ते ही पावर हो जाती कट। तो यहाँ पे आप जितना ज्यादा पावर देते रहोगे उसमें कोई पावर नहीं मिलेगी और आप कहोगे कि यार मेरी बाइक में दिक्कत होगी, बट एक्चुअली वो दिक्कत नहीं होती। तो ये चीज हमेशा याद रखो कि बाइक को रिजर्व पे आने से पहले ही 200, 250, 500 रुपए जितना भी आपको भरवाना है आप वो भरवा के फिर चलो। अगर रिजर्व पे आइए तो जल्दी से जल्दी भरवा लो ताकि आपका फ्यूल पंप का खर्चा ना आए, क्योंकि 5 से 6 हजार रुपए का फटका तुरंत ही पड़ना है। बाकी मेरा इंस्टाग्राम आपको यही साइड में कहीं ना कहीं लग जाएगा, फॉलो कर देना इंस्टाग्राम पे और चैनल पे भी ऐड कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना। अब जो है आपको पिकअप एक बार चेक कराता हूँ। अब देखो मैंने जो पहले ही जो है हल्का सा, ये देखो अभी बिल्कुल 17 to 18 चल रही है। मैंने कोई RPM नहीं दे रखा है, देखो RPM नहीं है। अब देखना, अब ये वाला जो आपने एक पंच देखा ना, ये पंच मिसिंग था क्योंकि जैसे ही मैं रेस दे रहा था ना तो बाइक एकदम से दब जा रही थी। अब देखो सेकंड गियर पे भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये देखना, देखा सेकंड गियर पे भी जो है पंच है अपना। और अब थर्ड गियर पे भी देखो ये वाला पंच जो है मिसिंग था जब मेरी बाइक का था टैंक खत्म। और उसके बाद मेरे को लगा कि यार बाइक में कोई दिक्कत आ गई, बट एक्चुअल में वो दिक्कत नहीं थी। वो था आपकी सेफ्टी के लिए होता है कि यार आपका फ्यूल पंप ना खराब हो, आपकी बाइक बिल्कुल सेफ रहे। तो यार कुछ लोग जो कहते हैं ना कि यार मेरी बाइक मिसिंग कर रही है, मेरी बाइक में दिक्कत आ गई, वो एक्चुअल भाई दिक्कत नहीं होती। एक बार आप जो है फुल टैंक करा के देखो, चेक करके देखो, 20 किलोमीटर चला के देखो, एयर फिल्टर वगैरह और पानी एक बार चेक कर लो कि पेट्रोल पंप जो है वहाँ पे अगर पानी है उसमें थोड़ा सा भी और मिसिंग उसके बाद कर रही है तो अपना पेट्रोल पंप ही चेंज कर लो।
सिंपल सी एक यही सजेशन दूंगा। बाकी यार वीडियो थोड़ी छोटी सी थी, अगर आपको थोड़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो यार बता देना जरूर से, और वीडियो को कर देना लाइक, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। मैं मिलता हूँ किसी नई वीडियो में। टिल देन बाय बाय, राइट से राइड लॉन्ग स्टे से, दिस इज एचडी विद स्काई। मिलते हैं जल्दी से नए वीडियो में, और नया वीडियो भाई होने वाला है Z800 का रिव्यू एंड संडे राइड। जैसे कि पोल पे मैंने एक पोल डाला था तो लोगों ने काफी सारे अच्छे बढ़िया तरीके से जो है अपने को वोट मिल चुके, कुछ 70 to 60%। बाकी भाई मिलते हैं, बाय बाय।